Very good evening to all the participants. We are just going to start off with a foundational talk on the UPSC civil service examination. There will be a 7 days program on various topics. So I welcome once again to all the participants. And right now, I also welcome our principal, sir, Principal Digba College. I also welcome our guest speaker, Amit Biswakarma. And I also welcome all the faculty members of Digba College and as well as the other participants in this 1 week webinar session. So it will be a kind of a interaction type of webinar session. So we'll be starting off it. So I'll just give out a outline of the 7 days program to you all. So you just read out. So today is the first day. So day one, 17/5/2021. So it will be of like a kind of introduction, breaking the myths regarding civil services and why should you join civil services. So this will be discussed today, and tomorrow at same time we'll be discussing about how to prepare civils, that is as a kind of a strategy part one. So patterns of the examinations, how the exams has been done, and how to choose the optional papers also. And again, on the third day, we'll be carrying out the how to prepare civils as a kind of a strategy two part. So we'll discuss something about the syllabus, about the sources, about the previous year's question papers, how to solve it. Then again, on the fourth day, we'll be carrying out the how to prepare civils strategy part three, how to cover current affairs, and how to make the notes for the preparations. As well as on the fifth day, we'll be looking after the 1 year study plan, a rigorous study plan, how one can prepare for the preparation of the civil service examination. What could be a kind of a daily routine will be also explained. And also about the mental and physical status for the preparations of this 1 year course for the civil service examination. And again, on the last day, that is on 22nd, there will be a concluding session. So we'll be discussing about doubt solving the interactions, and it'll be much more interactive. And also that is the part that we are going to end up with a concluding remarks on that day. So we'll now start off with the today's webinar, and I welcoming the other participants who have joined now. So right now we have around 45 participants, and across India we had around 140 number of participants who have registered, and still they are registering. So I'm also glad that participant from Tamil Nadu, participant from Arunachal Pradesh, participant from Gujarat, Maharashtra, and also from West Bengal, they have joined in this webinar session. As the data we have got it from the Google form. So also welcome them for this webinar session, and probably we'll be also gathered up with more participants in the coming days. And we also have happy to have the many participants from different colleges of Assam also, and also from the different university. So now I hand over the microphone to our Principal Sir Dr. Deep Sekhar to say a few words and give the inauguration speech on today's program. Sir, it's over to you. So, good evening, everyone. Thank you, Rajiv. And first of all, I appreciate NASA Senate Digba College for organizing this week-long beautiful session, foundation talk on UPSC civil service examination. And the resource person of this talk, the alumnus of Digba College, Mr. Amit Biswakarma. Welcome, Mr. Amit. And it is my privilege to say that we feel proud about Amit. All know Amit of the National Award in NSS for NSS Volunteer 2018-19. He got a Presidential Award. And all Digba College fraternity, only Assam, feel proud of him. The brilliant student of Digba College. I want to say a little bit about him, because the audience who are participate here should know about him. Amit is a boy who struggled from his childhood. That is
is when he's very little, he lost his mother. When he's at 13 years old, he's lost his father. And his fight against the survival begins from that. At 10th, he walking when his friends are studying and enjoying a daily livelihood. He going to pay printing press to buy his requirement. And fortunately, I met him. He joined a college in class 11. And from that time, I know Amit very well. And during his college days, he also doing part-time profession like waiter, photographer, and home tutor for his to earn and his daily money. And his fighting spirit is starting from that time. And after completion, his BCom. Secured a first class with a good mark, and he's and I at that time I asked him go for a master degree. He said no, sir. I want to become a IAS officer. And that is the motivation. He told me, sir, I want to go to Delhi for further study from the college and a few professor. He helped a lot, and he got a scholarship from IAS Baba ILP, a coaching institution in Delhi. He got a waiver of 75%. And he joined there, and 1 year on the course, come back here. Due to the COVID situation, he come back here, and he prepared for IAS examination. And parallelly, he is doing social service as a volunteer of NSS. And he is the idol for our new generation. And that's why. And last week I talked with him. So Amit, do something for our new generation. And go for a give some talk to our students and motivation talks so that our student can appear on UPSC civil service examination. He readily agreed, and this is the things come out on this. And Rajito Tarian, the NSS program officer, he taking the lead of everything. And now this is the session for you. And I welcome everyone for this foundation talk. And Amit is a brilliant student, and I think everyone will be benefited from this. And yes, right now we need some civil service prepare from our side. We need some officer from our side, and that's why we have to set some foundation. And so, I welcome everyone. I hope this session will be exciting one. Everyone will learn a lot. I wish you all the best. Thank you, sir, for your beautiful encouraging speech on today's program. I would also like to say something about Bisakoma. I'm actually a very proud officer of NSS that I had a student with me. So he was a very hard worker. And in spite of his busy schedule and his studies, he also made beautiful time for NSS activities. And for that, he received the National Award. He was also a very good best debater in college as well as best commerce graduate, and you know something about him from his speech itself. I would like to invite Amit Bisakoma to say a few words to take the session. Thank you.
Thank you so much, sir. Actually, sir, voice is not clear. It is muted. Yeah. I think it's okay. Yes, sir. It's okay, sir. Okay, carry on. Okay. First of all, thank you so much, sir, for your kind words, Principal sir and Taryang sir. Thank you so much, and I also very glad to be to your student, because of you, I am able to do what I am doing. Thank you so much for your kind word. Hello guys, I'm Amit and you know about me from our principal sir and Taryang sir also, and I'm glad, I'm very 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 much excited that I am able to talk about my patients and about this this examination. First of all, I want to clear some of the things. Actually now I'm seeing that people from Tamil Nadu, people from Gujarat and Bihar, West Bengal are joining, and that's why and this is the most beautiful thing about this exam, right? It's actually bind every corner of the country. Actually, that's a very good thing about this examination, right? And because of this diversity, I think if I use English, then I think I'm not able to express my feelings. Actually, that's why I would like to talk in Hindi and English also in bilingual, so that we can comprehend what I am going to talk. Actually, so then actually kya hai na, aapka language should not be barrier, right? तो हम ये session UPSC civil services का ऊपर है, तो हम लोग कोशिश करेंगे जे ये सिविल सर्विसेज का ऊपर रहे, तो हमारा अगर लैंग्वेज में कुछ प्रॉब्लम हो गया तो हम पहले से ही पहला दिन का पहला लेन से हम माफी मांग रहे हैं, हमको प्लीज माफ कर दीजिएगा, क्योंकि हम लैंग्वेज यहाँ पे फोकस नहीं है, यहाँ पे फोकस है जो हम कहना क्या चाहते हैं. ओके ओके, देन ये एक नंबर पॉइंट है. सो दो नंबर पॉइंट है जो हम लोग यहाँ पे इंटरेक्शन करेंगे. ओके, दिस विल नॉट बी एन वन वे कम्युनिकेशन, इट शुड बी एन टू वे कम्युनिकेशन. ओके, देन इफ यू हैव सम काइंड ऑफ डाउट, देन प्लीज राइज योर हैंड एंड वी विल टॉक एंड इंटरेक्ट. इन लास्ट 15 मिनट ऑफ एवरी सेशन वी हैव 6 डेज, राइट? इफ एनी डाउट इज देयर, वी विल क्लियर दैट, एंड एवरी 15 मिनट्स ऑफ last part of the session will be for doubt solving, right? This is the second thing. Third thing is my friends, this is a process actually. क्या difference है ये दोनों में, जो हम लोग जो YouTube में civil services का ऊपर talk देखते हैं और इस webinar में क्या difference है actually? तो इस वेबिनार का एक फायदा ये है जी, ये 7 दिन का लगातार है, आपका ये 1 वीक हम लोग को दिया गया है सर लोग का तरफ से, तो हम बहुत ज्यादा ग्लेड है जी, हमको 7 दिन की दिया गया है और 7 दिन में एक प्रोसेस होगा, नॉट एन इवेंट. ओके, तो इवेंट नहीं है ये, क्योंकि दो घंटा लेक्चर दिए तो खत्म हो गए, तो ऐसा टाइप का नहीं है. तो इसमें क्या होगा, हम लोग कुछ हम बोलेंगे जी, ये करना है, ये वीडियो देखना है, वहां पे जाना है, ये चीज करना है, तो ये अगर आप लोग करेंगे तो ये एक प्रोसेस होगा. और हम आपको माने क्या बोले, हम आपको, आप अगर ये बात सुनेंगे हम जो बोल रहे हैं, तो आई एम श्योर दैट आपको कुछ ना कुछ इस वेबिनार से मिलेगा, आई एम श्योर. लेकिन एक ही बात है जो हम जो बोल रहे हैं उसको ध्यान से सुनना पड़ेगा, और आपका जितना भी फोकस्ड है वो एक घंटा के लिए प्लीज हमको दीजिएगा, यही हमारा रिक्वेस्ट है, राइट? ओके, देन चार नंबर बात, हम अभी तक तीन बात किए हैं, तो चार नंबर बात ये है कि जे हम एक नंबर, हम हमारा दोस्त बोलता है जे हम बहुत ज्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड पर्सन है, राइट? तो हम कैमरा ऑफ बोल रहा है कोई, रुकिए हम कैमरा ऑन कर देते हैं, तो एक मिनट. ओके, तो हम चार नंबर बात क्या बोलना चाहते हैं, चार नंबर बात है जो हम बहुत ज्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड पर्सन है. आप लोग को जो हमसे मिले हैं तो हमारे बारे में पता होगा जो हम बहुत ज्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड पर्सन है, जो बोल रहा है वो मुंह पे बोलते हैं. तो अगर इस वेबिनार में प्लीज म्यूट योर प्लीज म्यूट ओके
ओके तो कहते जे हम बहुत ज्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड पर्सन है, तो आप लोग हम यहाँ पे बहुत कुछ कुछ बोलने वाले हैं जो कि आप लोग को धक्का लग सकता है, क्योंकि हम रियलिटी बोलते हैं। तो अगर आपको कोई भी चीज पे डाउट हो, कोई भी चीज पे आपको बुरा लगा है, तो हम क्या कर रहे हैं जे हम आपको लास्ट का 15 मिनट दे रहे हैं, तो हम लोग डिस्कस करेंगे उसके बारे में, ठीक है? तो प्लीज हार्ट इन मत हो जाएगा, कोई मेरा बात मत हो जाएगा, समझ नहीं पाते हैं, तो इसलिए ऑफेंड हो जाते हैं। प्लीज डोंट गेट ऑफेंडेड। ओके तो चलिए शुरू करते हैं। Yes, your mic is breaking down, so just switch off your mobile and your screen, I think. You can just switch off the tomorrow screen too. Just switch off the screen, I think. I think your voice is fading out a little bit. Anyway, you can try now. You try. Now it is okay, sir. Now it is okay. You keep it on. If there's a problem, I will let you know. Okay, sir. Okay, sir. Thank you, sir. So let's start. Okay. There are 83 persons are there, and this is very good number actually. Let's start. Okay. Please concentrate on the slides. Okay. So first of all, before that, I forgot to talk. I want to tell that health is wealth, right? Health is wealth, and we are in a pandemic situation, and we have to keep ourselves safe, and not only ourselves but our families and our surrounding also. Then safe doesn't mean that I am having problem with social distancing. I thought that I should share this because so there should not be a social distancing, there should be physical distancing, right? Distancing should be there, but socially we should be connected. Now we are on a platform, the 83 persons are connected, and this is very good actually. And I never expect that we can, how from Tamil Nadu, how from Gujarat people are joining, and we are talking with each other, right? It will be very, and I am guaranteeing you, it will be a fun session. You will get something from it, and after 1 year you will definitely appreciate what I am saying. Okay. And I am first of all want to talk, we should save ourselves and from the COVID. And if you get the vaccination slot, please get vaccinated, and please stay safe, right? And physical distancing should be there, and not social distance. Okay. Then in this 1 week, what is our actually objectives? My objective is give foundation, what is civil service, right? What is civil services? I want to give you what I know about civil services from my 2 years experience. I want to share with you actually. That is the core thing that I want to talk in this 7 days or 1 week session. I want to talk actually, okay? And and I will be bilingual, but I'm again and again saying, okay, one minute. Okay. And we will talk about everything. Coaching join करना है, coaching नहीं join करना है, college के साथ case preparation को manage करना है, आपका अगर कुछ टेक्निकल डिटेल्स में जानना होगा तो पैटर्न ऑफ द एग्जामिनेशन कैसा है, सिलेबस कैसा है, क्वेश्चन कैसा आस्क करता है, फिर ऑप्शनल कैसे चूज करना है, सर बोला है, और हम शेड्यूल भी शेयर किए हैं। हम ऑर्गेनाइजर को बोलेंगे, सर को बोलेंगे जे आपका जो 7 डेज का शेड्यूल होगा, सॉरी 7 डेज बोल रहे हैं हम, 6 डेज का शेड्यूल होगा, वो शेड्यूल आप लोग का साथ शेयर कर देने के लिए, ओके? इन दैट ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप, यू विल गेट इट। एंड एवरीथिंग वी विल टॉक एवरीथिंग अबाउट सिविल सर्विसेज, एवरीथिंग, आपको रिलेशनशिप रहना है नहीं रहना है, एवरीथिंग, छोटा छोटा डिटेल्स भी। ओके, देन लेट्स प्रोसीड टू नेक्स्ट स्लाइड। एंड वी आर नाउ 85, वेरी गुड। एंड नाउ आई वांट टू आस्क, हाउ मेनी ऑफ यू वॉच दिस एक्चुअली वेब सीरीज, वेरी गुड वेब सीरीज, हाउ मेनी पीपल हैव आस्क, प्लीज चैट इन योर मोबाइल और इन योर लैपटॉप, देयर इज एन ऑप्शन ऑफ चैटिंग, प्लीज टेल मी हाउ मेनी ऑफ यू वॉच दिस सेशन। Okay, Kushal. Okay, Momita. Okay. And I think, and this is, I'm telling you, this is an
session. Okay, you have to talk with me. You have to talk with me, and through chatting we can talk. And if you have doubt, please please raise your hand. Our sir is the wave coordinator, and he will notify me, and we will talk. Okay, it will be an interactive session. How many of you to watch? Maximum, I know maximum of you watch this web series, and this is the very good web series. I will tell, and this what I am getting from this web series actually, and this is the balancing of personal life with professional life. Right. So then this is a very good web series. Not watched it, please if you have time, and then please watch it. And this is a good web series about civil services, right? And in this web series the director of this web series told about pre, mains or life, and I am in this webinar. I will talk about pre, mains, interview and live also. Okay Okay, then let's go to next slide. I want to share this thing actually. This is an iceberg. Okay, this is एक बर्फ का टुकड़ा है जो कि आपका उसमें रहता है, आपका ocean में, समुद्र में रहता है. तो जो बर्फ का टुकड़ा होता है ना, वो बर्फ का टुकड़ा का ऊपर का पोर्शन ही हम लोग को दिखाई देता है, राइट? और जो अंदर का एक्चुअली जो बर्फ का टुकड़ा है वो अगर 100% है तो उसका सिर्फ 20% ही दिखाई देता है, और जो 80% चीज है वो अंदर ही रहता है. तो ये जो वेब सीरीज है इसमें सिर्फ 20% दिखाया गया है. जो अंदर का 80% चीज है वो इस वेबिनार में देखने वाले हैं हम लोग, राइट? तो सिर्फ हम नहीं बोल रहे इस वेब सीरीज में कुछ नहीं दिखाया, बहुत कुछ दिखाया गया है, बहुत कुछ डीप चला गया है, बहुत बहुत डीप दिखाया गया है, और आपका बहुत मैंने बहुत ज्यादा एक्सप्लेन किया है वो सिविल सर्वेंट का लाइफ कैसा होता है एक्चुअली. और इस वेबिनार में हम लोग कोशिश करेंगे जे इस 80% को भी समझे. मेन हम लोग का फोकस जो टेक्निकल चीज होता है, कैसे यूपीएससी को प्रिपेयर करना है, क्या चैलेंजेस आते हैं, सब कुछ देखेंगे हम लोग. इसको बोलते हैं आइसबर्ग थ्योरी, जिसमें हम लोग को एक्चुअली ऊपर ऊपर से ही दिखाया जाता है जे यूपीएससी ये है, यूपीएससी वो है. लेकिन हम लोग कोशिश करेंगे जे इस वेबिनार में हम लोग का ऑब्जेक्टिव ये है कि 80% जो चीज है जो कि पानी का अंदर रहता है वो समझे, राइट? लेकिन ये करने के पहले हमको आप लोग से एक रिक्वेस्ट है, जे आप लोग को 1 वीक के लिए मेरे साथ यूपीएससी एस्पिरेंट बनना पड़ेगा, राइट? आप लोग बनेंगे ना? प्लीज चैट जे आप लोग बनेंगे कि नहीं, आप लोग यही रिक्वेस्ट है, एक ही कंडीशन है. हमारा अगर इस वेबिनार अगर आपको सक्सेसफुल करना है, हमको आप लोग से यही एक ही चीज चाहिए, आपको हमारा साथ यूपीएससी एस्पिरेंट बनना पड़ेगा, राइट गुड. तो हम आज से अभी से डिसाइड कर ले रहे हैं जे हम लोग यूपीएससी एस्पिरेंट है, और आपसे जब भी बात करेंगे तो एज ए यूपीएससी एस्पिरेंट बात करेंगे, राइट? ओके, वी आर इस यूपीएससी एस्पिरेंट का हालत ये होता है. देखिए, हमको बहुत मजेदार लगा ये एक्चुअली मीम्स, बहुत मजेदार लगा जे यूपीएससी एस्पिरेंट का हालत ये होता है. देख लीजिए, आप लोग 7 दिन के लिए डेमो है ये, आपको आप इस रिगरस जर्नी पे सस्टेन कर पाएंगे कि नहीं उसका डिसीजन इस 7 दिन में पता चल जाएगा आपको, ठीक है? तो आप लोग फिर डिसाइड कर लीजिएगा जे हमको यूपीएससी में आना है, नहीं आना है, क्या करना है, 2 साल बाद आना है, 5 साल बाद आना है, एकदम नहीं आना है, अपना बच्चा को भेजना है, कुछ जो डिसाइड करना है इस 7 दिन हमको दीजिए से, और आपको एक रास्ता मिल जाएगा जी, आपको जाना है और नहीं जाना है, और इसमें सब कुछ पता चलने वाला है आपको यूपीएससी के बारे में. ओके, और यूपीएससी एस्पिरेंट का हालत ये होता है, देख लीजिए. आपको कोचिंग का भी बर्डन होगा, न्यूज़पेपर भी पढ़ना पड़ेगा, आपको रिलेटिव भी पैर खींचेंगे, ठीक है? फिर आपका घर का प्रॉब्लम भी होगा, सब कुछ. आपका अगर लव लाइफ है उसका भी हो जाएगा सब कुछ, ठीक है? तो ये सब बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है. लेकिन तभी भी आपको आई एम ओके, आई एम गुड, हंसते खेलते रहना पड़ेगा, ठीक है? ये यूपीएससी एस्पिरेंट होता है. हमको लगा ऐसा इसको शेयर करना चाहिए, इसलिए हम सोचे आप लोग के साथ शेयर करें एक्चुअली. ओके,
हम लोग डाइवर्स बैकग्राउंड से, कोई पोस्ट ग्रेजुएशन भी कर रहा है, कोई आपका क्लास टेंथ पे भी है, कोई हाई सेकेंडरी भी है, कुछ बने बहुत ज्यादा आदमी ग्रेजुएशन कर रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ता है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। सिर्फ 7 दिन के लिए हम सपना देख रहे हैं ऐसा सोच लीजिए, ठीक है, 7 दिन के लिए हम सपना देख रहे हैं जो हम एक यूपीएससी एस्पिरेंट है, और हम लोग कोई फर्क नहीं पड़ता आप हाई सेकेंडरी में है और आपका पोस्ट ग्रेजुएशन में है, गाइड हम करेंगे, ठीक है। लेकिन यही रिक्वायरमेंट है जी, आपको ये 6 दिन 7 दिन ये 1 वीक वेटिंग करना पड़ेगा मेरा सेशन टाइम टू टाइम, एंड जो भी बोल रहे हैं उसको फॉलो करना पड़ेगा, यही रिक्वायरमेंट है, और कुछ नहीं चाहिए आप लोग से। और आप लोग को लास्ट में क्या, लास्ट में यही पता चलेगा जी आपको, आप यूपीएससी का लिए बने हैं और अब नहीं बने हैं। ओके ओके, then we are going to next slide. So let's start. So आप लोग सब लोग यूपीएससी एस्पिरेंट है अभी, तो पहले यूपीएससी का बारे में जानने के लिए ये क्या है ना, यूपीएससी का ऊपर बहुत ज्यादा हवा बना हुआ है, हवा समझ रहे ना, मिथ्स मैंने क्या बोले, मैंने कोई यूपीएससी को कुछ समझता है, कोई मैंने कुछ भी समझता है। तो हम लोग को यूपीएससी एस्पिरेंट बनने के पहले हम लोग को समझना पड़ेगा जे जो भी मिथ्स है वो सब गलत है। तो क्या क्या मिथ्स है, बहुत सारा मिथ्स है, थाउजेंड्स ऑफ मिथ्स, ठीक है। यूपीएससी के बारे में कुछ भी सोच लेता है लोग, तो ये है वो करना पड़ेगा, वो नहीं करना पड़ेगा, वो जो, जो और ये सब बात आपको कौन बताता रहेगा जो यूपीएससी का बारे में खड़ भी पता नहीं होता उसके, तो वो सब इसका बारे में बताएंगे। तो लेकिन हम लोग को पहले हम लोग का दिमाग जो है वो क्लीन करना पड़ेगा, तो हम चाहते हैं जी ये पूरा सेशन दिमाग क्लीन ए, इसमें दिमाग क्लीनिंग होगा आप लोग का, जे आप लोग जो भी यूपीएससी के ऊपर बैठाए हुए हैं, जो आप लोग का माइंड पे है जे यूपीएससी वो होता है, यूपीएससी ये होता है, तो वो सब कुछ निकाल देना है आज, ठीक है, अभी से निकाल देना है। तो हम और बहुत सारा मिथ है, लेकिन हम सब मिथ्स को तो एक्चुअली यहाँ पे स्लाइड पे नहीं दिखा पाएंगे क्योंकि बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग होगा, लेकिन हम 4-5 मिथ ऐसा लिए जो सब कुछ आपका कवर करेगा। ओके, तो सब ज्यादा से ज्यादा मिथ्स कवर करेगा इसका ऊपर। तो पहला मिथ से हम एक चीज पूछना चाहते हैं आप लोग से, व्हाट इज सिविल सर्विसेज, मैंने क्या सिविल सर्विसेज क्या है, आप लोग चैट करिएगा प्लीज, व्हाट इज सिविल सर्विसेज, आप लोग को क्या लगता है सिविल सर्विसेज क्या होता है, प्लीज क्या आपको क्या लगता है सिविल सर्विसेज क्या होता है, यूपीएससी सिविल सर्विसेज क्या होता है, क्या कैसा लगता है आपको लगता क्या है, प्लीज हम वेट कर रहे हैं, 87 आदमी हमको देख रहा है। सिविल सर्विसेज क्या होता है, पब्लिक सर्वेंट होता है, प्रतीक बोल रहा है, ओके देन गुड, ओके वर्क फॉर द वेलफेयर ऑफ सोसाइटी डन बाय पर्सन सर्विस और फॉर पब्लिक, गुड, ठीक है वेरी गुड, सर्विस फॉर नेशन, ओके। तो हम लोग को बहुत ज्यादा 90% आदमी को लगता है जे हम लोग अगर सिविल सर्वेंट बन जाएंगे तो हम लोग ये ऐसा होगा, हम लोग का जे हम लोग का एक गाड़ी होगा, एक बंगला होगा, 50 लोग हमारा आगे पीछे होगा, यही समझते हैं हम लोग, ठीक है, हम लोग का बैक ऑफ द माइंड यही रहता है। हम समझ रहे हैं जे सब बोलता है जे सर्विस टू द, हम आप लोग का देखिए हम प्लीज हमारा मन में नहीं मत लीजिएगा प्लीज, तो हम जो रियलिटी है ना वो बोल रहे हैं, जो कोई सब कोई एक्सपेक्ट करता है जे यही होता है जे हम एकदम बहुत ज्यादा हाई रैंकिंग होगा, आपका गाड़ी होगा, बंगला होगा, सब कुछ होगा, मैंने 5-star ट्रीटमेंट मिलेगा हमको, एवरीथिंग मिलेगा और कुछ मैंने सेटल पूरा एकदम, ये 2 साल मेहनत कर लेना है पूरा, फिर पूरा जिंदगी सेटल। तो अगर मैंने बहुत सारा लोग ऐसा सोचता है, आप लोग तो गुड सोच रहे हैं जे नहीं हम लोग को सर्विस भी करना है, हाँ तो ये वेरी गुड है, लेकिन ये अगर आप लोग का दिमाग में कहीं भी है जे हम लोग को गाड़ी मिलेगा, हम लोग को बंगला मिलेगा, तो आप लोग ये चीज पहला मिथ है, ये निकाल दीजिए प्लीज, आप लोग को गाड़ी बंगला ये सब ऊपर का चीज है, हम दिखाए ना आपका ये दिखाए ना आपको, ये आइसबर्ग ऊपर का चीज है, ये आप लोग का जो अंदर का चीज दिखाते हैं आप, ये है अंदर का चीज, देख लीजिए
आपका एक ग्रेनाइट स्कैम हुआ रहा, ठीक है? तो ग्रेनाइट स्कैम का जो एविडेंस है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए वो सर आपका ग्रेवयार्ड में सो गया है, ग्रेवयार्ड में सोया हुआ है, ये वेस्ट का कोई एक डिस्ट्रिक्ट का है। तो सिविल सर्विसेज ये नहीं होता है मैडम एंड सर्स, प्लीज प्लीज ये नहीं होता। ये आइसबर्ग का जो ऊपर का पोर्शन है वही दिखता है हम लोग को, अंदर में ये होता है, देख लीजिए आप लोग। और आप लोग को अगर सिविल सर्विसेज में आना है आपको ऐसा टाइप का मेहनत करना पड़ेगा, राइट? तो ये पहला बड़ा मिथ है जो हम लोग मैंने ऊपर का जो जो मेटेरियलिस्टिक चीज सब है वो सबको हम लोग को दिखाया जाता है, और उसका उसको उसको हम लोग मोटिवेशन समझ लेते हैं। जब हम लोग सर्विस में जाते हैं फिर सोचते हैं अरे अरे यार हम लोग सोचे थे क्या और फिर निकला क्या, तो ऐसा होता है। तो ऐसे टाइप का मेहनत भी कर एकदम एक्सट्रीम केस में ऐसा भी होएगा आपका, आपके साथ कोई कोई वो नहीं है आपका। ये तो ऊपर का चीज है। देखिए फिर और एक हम दिखाना चाहते हैं, ये देखिए इस मैम को, ये रिसेंट फोटो है आपका, देखिए बच्चा हाथ में लेके वो काम कर रहा है। देखिए अब क्या मैंने आपको आपसे क्या मांगता है वो लोग, जे आप लोग यूपीएससी इसलिए इतना टफ है, लोग बोलते हैं ना लोग इसे उतना भी टाइप नहीं है, तो यूपीएससी इसलिए टफ है क्योंकि आपको मेंटली बहुत ज्यादा टफ होना पड़ेगा, नहीं तो नहीं होगा। नहीं क्योंकि आपको हम लोग को होता है ना जे चलो इतना रिगरस हम लोग सोचते हैं, कभी कभी हम भी सोचते थे इतना रिगरस क्यों जर्नी है, जे एक साल का जर्नी है। हाँ तो ये एक साल का जर्नी में क्या क्या बहुत ज्यादा अप्स एंड डाउन होता है। तो ये अप्स एंड डाउन क्यों होता है, क्योंकि एक साल का इतना रिगरस जर्नी इसलिए है क्योंकि आप लोग को ये सब फेस करना है, राइट? तो ये सब देखना है। तो आप लोग को हम रियलिटी दिखा रहे हैं, ओके? तो हम लोग सिलेबस का ऊपर भी डिस्कस करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर सब कुछ डिस्कस करेंगे, प्लीज वेट कीजिए प्लीज। हाँ तो हम लोग इस सेशन का हम लोग ऑब्जेक्टिव है आप लोग को कुछ मिथ्स को ब्रेक करें, हम लोग को क्यों सिविल सर्विस में आना है वो चीज क्लियर हो जाए हम लोग का माइंड पे, तभी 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 ना हम लोग एग्जाम का जो पैटर्न है वो सब देख पाएंगे, राइट? तो ये होता है। तो और हम लोग सोचते हैं आईपीएस ऑफिसर ये होता है सिंघम, तो आईपीएस ऑफिसर ये नहीं होता है भाई। तो ये आईपीएस ऑफिसर ऐसा होता है, एक कुंभ मेला का सीन है और वो उसको देखिए वो पानी में उतर के आपका क्राउड को मैनेज कर रहे हैं। तो ये होता है आईपीएस ऑफिसर, एक्चुअल आईपीएस ऑफिसर, एक्चुअल सिंघम, ओके? ये होता है आईपीएस ऑफिसर सर। तो ये होता है आईपीएस ऑफिसर, शी इज प्रेग्नेंट बट तभी भी वो अपना ड्यूटी दे रहा है। तो ये चीज करना है तो सिविल सर्विस में आइए प्लीज, प्लीज आइए, यू आर मोस्ट वेलकम, ओके? बट ये सब होने वाला है, ऊपर का चीज सब तो ऊपर ही दिखाई देता है, जो आइसबर्ग का, ये आइसबर्ग का पानी का नीचे का चीज है जो हम लोग को दिखाई नहीं देता है। तो ये चीज होता है। और अगर आप लोग सचमुच चाहेंगे ना, जो यहाँ पे 82 आदमी भी अभी देख रहा है, तो जो भी सचमुच चाहेगा हमको दिल से देश का सेवा करना है, तो ये सब फोटो देखने के बाद वही रहेगा इसमें, हमको एकदम गारंटी है, तो वही रहेगा। तो ये मैम का नाम शिल्पा साहू है, वो देखिए कैसा कैसा टाइप का सेक्रीफाइस है ये। तो ऐसा ऐसा टाइप का सेक्रीफाइस अगर कर सकते हैं तो यू आर मोस्ट वेलकम टू दिस सर्विस। और यही चाहिए देश को, और यही हमको बुरा लगता है जो वो लोग बोलता है जो देश का हालत खराब है तो मैंने देश का कुछ नहीं हो सकता है। अरे हम लोग अभी आज बात कर रहे हैं इस प्लेटफॉर्म में बैठ के शांति से, हाँ तो किस लिए बात कर पा रहे हैं? कुछ तो अंदर अंदर में कोई ना कोई होगा ना जो काम कर रहा होगा, ये सब ऑफिसर काम कर रहा है, ठीक है? और आप लोग को भी जाना है, हम लोग को एक साथ जाना है और हम लोग को एक साथ काम करना है, लेकिन उसका लिए पहले रियलिटी जानना पड़ेगा, एग्जाम को क्रैक करना पड़ेगा जिसके लिए हम लोग यहाँ पे बैठे हैं, ओके? ये रियलिटी है प्लीज। तो देखिए ये है, ये हम लोग जाने वाले हैं ब्यूरोक्रेसी में। तो हम लोग ब्यूरोक्रेसी मीन्स आपका नौकरशाही, अगर हम हिंदी में बोले तो नौकरशाही होता है। और हम लोग डेमोक्रेटिक कंट्री में है जिसमें सबसे बड़ा पावर, सबसे ज्यादा पावर पीपुल का हाथ में होता है, पब्लिक का हाथ में होता है। हम लोग का हाथ, हम लोग सोचते हैं जो हम लोग का सिविल सर्वेंट का हाथ में होता है, सिविल सर्वेंट है वो। आप लोग हम लोग एक साथ जा रहे हैं सिविल सर्वेंट बनने के लिए, राइट? तो ये चीज हम लोग को हर समय दिमाग में रहना चाहिए कि हम लोग सिविल सर्वेंट है, हम लोग पीपुल को सर्व करेंगे। हम लोग मैंने ऐसा नहीं है जब तुम जाएंगे जो त्रिपुरा का जो आईएएस ऑफिसर किया, ऐसा नहीं करना हम लोग को सिविल सर्वेंट बनना है, सर्वेंट बनना है, हम इसलिए सर्वेंट को बोल किए हैं, ठीक है? फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, तो जो किस कौन ब्यूरोक्रेसी में ज्वाइन कर सकता है, क्या चाहिए होता है ब्यूरोक्रेसी में ज्वाइन करने के, प्लीज रिप्लाई।
प्लीज, कौन ज्वाइन कर सकता है ब्यूरोक्रेसी? हाँ बोलिए, हु कैन ज्वाइन ब्यूरोक्रेसी प्लीज? ओके, अभिलाष मल्ला बोल रहे हैं, मी। कौन ज्वाइन कर सकता है प्लीज प्लीज रिप्लाई जल्दी करिए। Every graduate, right? The person who cracked UPSC, PSC, आप लोग बहुत इंटरेस्टिंग आते हैं, एकदम बहुत मजा आता है आप लोग का एग्जाम के। बढ़िया बढ़िया, ग्रेजुएट तो जो ग्रेजुएट हो ना, मतलब जो बोल रहे हैं ग्रेजुएट होना का, जो यूपीएससी सीएससी को क्रैक करेगा वही बनेगा, तो वो तो इलिजिबिलिटी हो गया ना। हम बोल रहे हैं जो हु कैन ज्वाइन ब्यूरोक्रेसी, वो इलिजिबिलिटी नहीं पूछ रहे हैं। हम बोल रहे हैं जो क्या चाहिए होता है, क्या मैंने क्या चाहिए होता है, तो हम बोल रहे हैं आपको, ये है मनोज कुमार सर, मनोज कुमार शर्मा, और ये हम आपको बताना चाहते हैं सर, 12th फेल्ड है, टीओ भी एक बार नहीं, तीन बार 12, आप लोगों को पता होगा, बहुत सारा लोगों को पता होगा, फिर से भी बोल रहे हैं हम, क्योंकि इस सर का एग्जाम्पल से हम कुछ कहना चाहते हैं, राइट? तो सर है 12 फेल्ड, और अभी सेंट्रल डेपुटेशन पे है आपका, सीआईएसएफ का सेंट्रल डेपुटेशन में, हम रिसेंटली न्यूज देखे हैं सर, तो सर है 12 फेल्ड, वो भी तीन बार, सर बिहार से है, तो सर 12 फेल्ड है तीन बार। हम लोग सोचते हैं जो यूपीएससी क्रैक करने के लिए होना पड़ेगा हम लोग को ब्रिलियंट, हम लोग को आईआईटीयन होना पड़ेगा, हम लोग का आईक्यू सबसे ज्यादा होना पड़ेगा, हैन होना पड़ेगा, टैंक होना पड़ेगा, फलाना होना पड़ेगा, लिंकाना होना पड़ेगा, सब कुछ होना पड़ेगा, लेकिन लेकिन ऐसा कुछ बात नहीं है। इस सर को एग्जाम्पल ले लीजिए आप लोग, जे आपको कुछ नहीं, आपको हम पूछे ना हु कैन ज्वाइन ब्यूरोक्रेसी, हम बोलेंगे अगर आपका एटीट्यूड है सर का जैसा तो आपको ब्यूरोक्रेसी में वेलकम है, ओके? तो वो हम एटीट्यूड का बारे में बात कर रहे हैं, एलिजिबिलिटी नहीं, एलिजिबिलिटी तो हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट सेशन में, एलिजिबिलिटी क्या चाहिए होता है क्या नहीं चाहिए होता, हम सिर्फ इसमें ब्रॉड पिक्चर देना चाहते हैं जो क्या क्या मैंने एक्चुअली कौन सा क्वालिटी कौन सा एटीट्यूड चाहिए होता है। हम बोलेंगे सर का जैसा जो जिसका भी एटीट्यूड है सब बन पाएंगे, ठीक है, सब बन पाएंगे, तो वो अगर सर का जैसा एटीट्यूड है देन ही ग्रेजुएट भी हो जाएगा, यूपीएससी को भी क्रैक भी कर लेगा, सब कुछ कर लेगा, लेकिन वो एटीट्यूड मैटर करता है, समझ रहे हैं आप लोग, एटीट्यूड मैटर करता है, सर का जैसा एटीट्यूड, जो सर कैसा है ना, तो ऐसा सर ऐसा आदमी था जो जब पहली बार 12th का एग्जाम दिए तो दो तीन नंबर से आपका कुछ इंग्लिश रह गया सर का, तो फिर और एक बार एग्जाम दिए कुछ का वजह से फिर से कोई एक पेपर रह गया, हम हाई सेकेंडरी 12 क्लास 12 का बात कर रहे हैं, तो एग्जाम तो तीन नंबर पर एग्जाम देने गए, फिर क्या हुआ वहाँ पे बिहार में, अभी तो नहीं होता है ऐसा, लेकिन पहले क्या था ना, बहुत करप्शन होता था और जो टीचर है वही हेल्प करता था बच्चा लोग को वो करने के लिए, आपका चीट करने के लिए, ठीक है, तो सब सर को भी हेल्प करता था, सर का सर लोग का क्लास को भी हेल्प कर रहा था, तो लेकिन उसमें उस समय उस दिन को क्या हुआ, जो उस दिन को उस एरिया का डीएम को पता चला जो ऐसा चीटिंग भी होता है यहाँ पे, और डीएम आके सर का क्लास में बैठ गया और सर का साथ साथ सब गुटा क्लास फेल हो गया है, ऐसा हुआ सर। ऐसा आदमी अगर आज डीएसपी बन सकता है तो आप लोग क्यों नहीं बन सकते, राइट? आप लोग का हम लोग का अंदर में घुसा हुआ है जो वो आईआईटी होना पड़ेगा, आईआईटीएन होना पड़ेगा, वो होना पड़ेगा, वो सब प्लीज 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 आज ही दिमाग से निकाल दीजिए। और अगर कोई बोले जी आपको इंटेलेक्चुअल एक बहुत बड़ा महान वैज्ञानिक होना पड़ेगा, कोई कुछ होना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है, आपको सिर्फ सरकार जैसा एटीट्यूड चाहिए जो हम क्रैक कर लेंगे एग्जाम को जो भी हो जाए, ओके ओके। तो ये सर का कहना है, सर 12 फेल है, हम बार बार बोल रहे हैं जी सर 12 फेल है, और कोई भी इस अगर सर कर सकता है तो हमको लगता है जी सब लोग कर सकता है, आप भी कर सकते हैं, हम भी कर सकते हैं, ओके। तो आप लोग दिमाग से निकाल दीजिए जी आपको ब्रिलियंट होना है, ठीक है, आपको सिर्फ एटीट्यूड रखना है वैसा एग्जाम क्लियर करने का। क्यों क्यों बोल रहे हैं, क्यों यूपीएससी भी नहीं जाता है जी, हमको ब्रिलियंट लड़का चाहिए, हमको यूपीएससी को ब्रिलियंट, हम जितना समझे हैं यूपीएससी को, जो यूपीएससी को कभी भी ब्रिलियंट लड़का नहीं चाहिए होता है, उसको ऐसा लड़का चाहिए जिसका एटीट्यूड हो, जो हर एक प्रॉब्लम को वो जैसा भी प्रॉब्लम हो उसको हैंडल करे,
तो उसका लिए ब्रिलियंट लड़का नहीं चाहिए होता है, ब्रिलियंट लड़का तो उसका लिए चाहिए होगा जो पकड़ लीजिए साइंस में कुछ इन्वेंट करना है, तब ब्रिलियंट लड़का चाहिए होगा। ठीक है, तो अगर ऐसा ही होता, हम ये मिथ है इसलिए बोल रहे हैं, एक्सप्लेन कर रहे हैं हम, जो अगर अगर ब्रिलियंट लड़का ही चाहिए होता तो हर एक यूनिवर्सिटी का टॉपर, हर एक गोल्ड मेडलिस्ट आज यूपीएससी क्लियर किया होता, ऐसा नहीं होता है। ठीक है, हर एक गोल्ड मेडलिस्ट, हर एक टॉपर, सब लोग यूपीएससी, हम लोग का जगह ही नहीं होता वहां पे। तो ऐसे हम लोग का जैसा आदमी, सर का सर जो 12 3 बार फेल है, उसका भी जगह है ना। तो ऐसा नहीं है कभी भी, जे आप ऐसा दिमाग से निकाल दीजिएगा जे आपका, मेरा लाइट करंट चला गया। ठीक है, तो दिमाग से निकाल दीजिएगा जे ऐसा कुछ है जे हम लोग यूपीएससी को क्लियर नहीं कर पाएंगे। हर कोई एक आदमी यूपीएससी को क्लियर कर पाएगा, सब एटीट्यूड एटीट्यूड का ऊपर है। ठीक है, तो हम लोग को 3 नंबर बात लगता है जो ये आपका, हम लोग को 15 घंटा 20 घंटा पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, कोई बोलता भी है हम पढ़े हैं, हम तो 20 घंटा पढ़े हैं, हम तो दिन में 25 घंटा पढ़े हैं। तो बहुत लोग है ऐसा, तो बोलते हैं जो हम 25 घंटा पढ़ते हैं, दिन में 25 घंटा होता है थोड़ी ना, तो ऐसा बात है ना। तो आप ऐसा नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हाँ कर पाएंगे आप, 18 घंटा पढ़ पाएंगे डेली। आप कितना दिन तक पढ़ पाएंगे? 18 घंटा आप पढ़िए, एक सप्ताह पढ़िए ना, आप 18 घंटा आपको समझ में आ जाएगा। दे 2 दिन में हम 18 घंटा का, ह्यूमन है ना आप ह्यूमन है तो ह्यूमन का एक लिमिटेशन होता है। 18 घंटा आपको, ये और ये हम सब लोग बोलते हैं, आपको लोग भी बताए, जो यूपीएससी एक मैराथन है, यूपीएससी एक 100 मीटर का रेस नहीं है। 100 मीटर का रेस कौन सा होता है आपका, हम लोग एग्जाम सब, तो हम लोग क्या करते थे एग्जाम में, जो पढ़ते थे दो मैंने ऐसे एक ये पकड़ लीजिए 2 3 दिन पहले पढ़ते थे, तो कुछ ना कुछ करके हम निकाल लेते। यूपीएससी ऐसा नहीं है, यूपीएससी बहुत मैंने कैसा मैंने वो आपका पेशेंस चेक करता है एक्चुअली। तो आपको हर दिन दौड़ना पड़ेगा, हर दिन दौड़ना पड़ेगा, हर रोज दौड़ना पड़ेगा, कुछ थोड़ा थोड़ा हो गया, डिस्पाइट आपका कोई भी प्रॉब्लम, आपका साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, आपको फिजिकल प्रॉब्लम है, घर में प्रॉब्लम है, कुछ भी हो जाए आपको पढ़ना तो है ही। ठीक है, तो लेकिन 15 घंटा 20 घंटा पढ़ना जरूरी नहीं है। आप हम बोल रहे हैं ना, आप नेट पे सर्च कीजिएगा यूपीएससी का टॉपर सबका बात, तो आप लोग को दिखाई देगा जो वो लोग कोई भी 15 घंटा 20 घंटा नहीं पढ़ता है, और जो भी पढ़ता है बोला वो झूठ बोल रहा है, सिंपल बात है, झूठ बोल रहा है। तो ऐसा नहीं हो, और हर रोज पढ़ना पड़ेगा ना आप लोग, तो ऐसा है, हम लोग कितना घंटा पढ़ना पड़ेगा, हम लोग का शेड्यूल कैसा होने वाला है, क्या पढ़ना पड़ेगा क्या नहीं पढ़ना पड़ेगा, सब कुछ हम बात करने वाले हैं इस सेशन में। सिर्फ आपका वही चाहिए, आपका फोकस चाहिए और पेशेंस चाहिए, सिर्फ हम आज मिथ ब्रेक कर रहे हैं। जो ऐसा नहीं होता है जो 15 घंटा 20 घंटा पढ़ना पड़ेगा और हमको इंटेलिजेंट होना पड़ेगा, और आईएएस आईपीएस तो बहुत बहुत मैंने एकदम पूरा राजा का जैसा मैंने आपका किंग जैसा होता है, ऐसा कुछ नहीं है। आप जो भी एग्जाम देने वाले हैं वो बहुत मैंने बहुत आपसे सर्विस मांगता है, और आप हमको खुशी हुई है जो आप लोग जो फॉर्म पे फिलअप किए हैं, जो हम लोग को देश का सेवा करना है, वो हम चाहते हैं जो वो अंदर से आए, इसलिए हम बोले जो ऐसा वो चीज जो बोल लिखे है जो हम आई वांट टू सर्व नेशन, तो ये चीज आपसे आपका अंदर से आना चाहिए, राइट। तो नेक्स्ट आपका, हमको लगता है जो हम लोग को लगता है जो इंग्लिश मीडियम ही जरूरी, मैंने एकदम बहुत इंग्लिश तो जरूरी है आपको, एकदम फराटेदार इंग्लिश बोलना चाहिए, बोलना पड़ेगा आपको एकदम ऐसा इंग्लिश बोलना पड़ेगा जो एकदम कुछ किसी को समझ में नहीं आया है, तो ऐसा टाइप का इंग्लिश बोलना पड़ेगा आपको। तो ऐसा ऐसा कोई जरूरी नहीं है, कोई जरूरी नहीं है आपको इंग्लिश इंग्लिश कैसा भी हो। हम एग्जाम्पल देना चाहते हैं, हम सब एग्जाम्पल देके बोलेंगे आपको, मैक्सिमम बात ऐसे हवा में नहीं बोलेंगे। तो ये फिर से इस सर को फिर पहले दिखा देखा होगा, ये तो मनोज सर ही है। तो मनोज सर को इंटरव्यू में सर को सर खुद ही बताएं अपना बुक में, सर सर को इंटरव्यू में पूछा गया जे आपको तो इंग्लिश नहीं आता, तो आप सोसाइटी को सर्व कैसे करेंगे? तो सर बोले जे आप क्या एक मिनट रुक जाइए, आप मेरे घर में पूजा हो रहा है तो ओके okay. तो सर को पूछे जे इंटरव्यू में जे आपको तो इंग्लिश नहीं आता है, तो आप कैसे करेंगे, कैसे सोसाइटी को सर्व करेंगे? तो आप लोग को, आपको तो इंग्लिश नहीं आता, आप तो हिंदी मीडियम से हैं ना तेरना, तो उस इंटरव्यूअर पूछ रहा है, यूपीएससी का इंटरव्यूअर। तो सर क्या बोले, तो सर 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 को बोलते हैं जे यूपीएससी का इंटरव्यूअर जे आप एक काम कीजिए, पानी पी लीजिए, आपको आप पानी पी लीजिए, फिर से बोलना आप जो बोलना है।
तो सर बोलते हैं जी हम इस ग्लास में पानी नहीं पियेंगे। बोलता है इंटरव्यूअर बोलता है जी अरे क्यों क्यों नहीं पियेंगे। वो बोलता है जी ऐसा हम इसलिए नहीं पियेंगे क्योंकि उस पे वो ग्लास तो आपका स्टील का है, ठीक है, हम तो सिर्फ उसका ग्लास का मैंने कांच का ग्लास में पीते हैं। तो यूपीएससी के इंटरव्यू सोचा अरे ये क्या बात हुआ, आप कांच का ग्लास में पीते हैं स्टील का ग्लास में नहीं पीते हैं, ऐसा कैसा बात हुआ। तो मनोज सर बोला जी यही तो कहना चाहते हैं आप, यही तो कहना चाहते हैं मीडियम इज नॉट द थिंग। हम कैसा हमारा एटीट्यूड देखिए सर, जे हम सोसाइटी को सार्व कर पाएंगे कि नहीं। हमारा इंग्लिश तो मीडियम ऑफ एक्सचेंज है ना, मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन है। तो वही वही जैसे ग्लास का तरह है, पानी इंपॉर्टेंट है, ग्लास का अंदर का पानी इंपॉर्टेंट, ना कि ग्लास, ठीक है सर, वही बोलना चाहता। तो वो सर बोले इतना सुंदर एग्जाम्पल से तो यूपीएससी का इंटरव्यू खुश हो गए और सर को आईपीएस ऑफिसर बना दिए, ठीक है। तो हम यही कहना चाहते हैं जी इंग्लिश इज नॉट इम्पोर्टेंट, आपको अगर आता है अच्छा खासा इंग्लिश तो वेरी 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 गुड, बट अगर नहीं आता है तो उसको ऐसा नहीं है जे मैंने एकदम हम यूपीएससी क्लियर नहीं कर रहे। यस हाँ इंग्लिश जानना जरूरी है, आज का जो सोसाइटी है इसके लिए इंग्लिश जानना जरूरी है, तो सीख सीख लीजिए कोई बात नहीं। लेकिन ऐसा नहीं एकदम शशि थरूर टाइप का आपका इंग्लिश बोलना है, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। आपको सिर्फ बेसिक इंग्लिश आना चाहिए, वही वही चाहिए। और यूपीएससी का जो एग्जामिनेशन का पैटर्न भी है आपको दिखाई देगा जो इंग्लिश का थोड़ा बहुत कॉम्प्रिहेंशन रहता है, क्योंकि आपको बेसिक चाहिए होता है क्लास 10th लेवल का। तो उसमें सिर्फ बात करना थोड़ा बहुत आना चाहिए, आपको लिखना आना चाहिए, सब जो बोले समझ में आना चाहिए सर। ऐसा नहीं है जो इंग्लिश में पीएचडी कर लेना है, वैसा नहीं है। तो हम लोग का एक मित्र रहता है जो हम लोग को इंग्लिश जरूरी है, राइट, ऐसा एकदम नहीं है। आप लोग दिमाग से एकदम बात निकाल दीजिए जो हम लोग को इंग्लिश जरूरी है, ये जरूरी है, वो जरूरी है, एकदम ऐसा बात नहीं है, ठीक है। कोई किसी अभी किसी को दिक्कत तो नहीं है, हमारा बात से सबको हर कुछ क्लियरली सुनाई दे रहा है। और प्लीज एक बार रिप्लाई कर दीजिए क्योंकि हमको आप लोग से रेस्पॉन्ड मिलता रहेगा तो हमको खुशी होगा। तो ठीक है, गुड गुड, वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड, सर सुनाई दे रहा है। ओके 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 ओके, नेक्स्ट स्लाइड। तो नेक्स्ट फिर से हम लोग हम चाहते हैं जी एक ये सब सेशन सब सेशन इंटरेक्टिव हो। तो हम लोग हम क्वेश्चन पूछते रहेंगे आपसे, और बेसिक क्वेश्चन है सब, ये सब जो भी लगे हमारा जो आपका जो भी मन में आए वो बोल दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। हम लोग सब फ्रेंड है यहाँ पे, हर कोई एक फ्रेंड है यहाँ पे, हम लोग सब फ्रेंड है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। कुछ भी जो भी मन में आए वो बोलिए, ठीक है, हम भी बोल रहे हैं। तो आपको क्या लगता है जी व्हाट इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट एसेंशियल इंग्रेडिएंट ऑफ टू क्रैक यूपीएससी, क्या लगता है आपको जी कौन सा एकदम एसेंशियल इंग्रेडिएंट है जो जो होएगा ही। हाँ बोल रहे हैं, बोलिए आप, डेडिकेशन, पेशेंस, हार्ड वर्क, बोलिए बोलिए और बोलिए। तो क्या अच्छा क्या लगता है आपको, जो जो भी लगता है बोल दीजिए। कौन से डेडिकेशन डिपार्टमेंट, रेगुलर चाहिए, डेडिकेशन जो है वो रेगुलर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि ओके एक दिन डेडिकेटेड हुआ फिर नेक्स्ट दिन हम लोग डिमोटिवेट हो गए। और मोटिवेशन जो है वो खुद से आना चाहिए, ऐसा नहीं कि कोई बाहरी सोर्स पे हम लोग डिपेंडेंट है मोटिवेशन के लिए। राइट, और बोलिए। सर वी शुड बी परसिवेरेंस द मोस्ट थिंग इज दैट सर हमें परसिवेरेंस हम पर होना चाहिए, वरना सर जो मोटिवेशन का जो एक स्पिरिट जो होता है तो सर वो ज्यादा मतलब सर वो लास्टिंग सर वो करेगा नहीं। सो सर द परसिवेरेंस इज ऑल्सो सर नेसेसरी अपार्ट फ्रॉम पेशेंस हार्ड वर्क डिसिप्लिन एंड ऑल। सो सर दिस इज माय राइट, आपको लगता है जो मोस्ट एसेंशियल इंग्रेडिएंट वो ये होता है, राइट, गुड, थैंक यू सर। वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। और कोई और कोई और कोई बोलना चाहिए। सबसे पहले ये हम लोग को माइंड में क्लियर होना चाहिए कि हम लोग को यूपीएससी क्यों पास करना है, क्योंकि जब भी हम लोग राइट, वेरी डिमोटिवेट गुड, होंगे और हम लोग अगर ये याद आ जाएगा कि हम लोगों ने क्यों स्टार्ट किया था, तब हम लोगों का ये मोटिवेशन खुद ब खुद बाहर आ जाएगा। हम लोगों का जो पहले का जोश है पढ़ाई करने का वो दोबारा से आपका वापस जग उठेगा। नाम क्या है? भैया प्रवीण भट्टाचार्य जी, मैं ओके डिगोई ओके सर। ओके, और कोई प्लीज। रोबिन जी जो बोल रहे हैं जो वही बोलना चाहते हैं जे हम लोग को सबसे बड़ा पर्सिवरेंस, पेशेंस, डेडिकेशन, डिसिप्लिन, एवरीथिंग विल कम फ्रॉम दिस। व्हाई व्हाई से आएगा, सब कुछ आएगा, आपका कुछ भी हो जाए सब कुछ आएगा, विल पावर है देन सब कुछ भाई, नॉलेज, एवरीथिंग एवरीथिंग इससे डिराइव होगा। व्हाई, तो हम यही बोलना चाहते हैं जे हम लोग
को क्यों चाहिए, हमको क्यों बनना है सिविल सर्वेंट, क्यों बनना है, ये चीज बहुत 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 हम क्या बोले ये, अगर हम ये वेबिनार का सबसे इम्पोर्टेंट पोर्शन बताएं तो ये है, ठीक है। तो व्हाई जानना जरूरी है, व्हाई अगर जान गए जो हमारा क्यों बनना है यूपीएससी सिविल सर्विस, क्यों क्रैक करना है हमको आईएएस आईपीएस जो भी है आईएफएस और बहुत सारा, ऐसा मत समझिए जो सिर्फ यूपीएससी सिविल सर्विसेज आईएएस आईपीएस और आईएफएस होता है, ऐसा कोई भी बात नहीं है। यूपीएससी सिविल सर्विसेज आईएएस आईपीएस और आईएफएस नहीं होता है, और इस टोटल 28 सर्विस करंट आ चुका है और हम वो भी ऑन कर देंगे। तो आईएएस आईपीएस ऐसा नहीं होता है, बहुत बहुत सारा सर्विस होता है, इंडियन पोस्टल सर्विस, इंडियन डिफेंस अकाउंट सर्विस, हैंड सर्विस, पेन सर्विस, बहुत सारा सर्विस होता है, हम लोग डिस्कस भी करेंगे जो क्या क्या होता है, तो ऐसे बोल दे रहे हैं तो आपको पता, मैंने हम लोग, लेकिन मेन बात क्या होता है, हम लोग ज्यादातर आदमी आईएएस आईपीएस आईएफएस और आईआरएस के लिए तैयारी कर रहे हैं। अगर किसी को पता नहीं चल रहा है ये क्या बोल रहे हैं हम आईएएस आईपीएस आईएफएस ये सब, हमको हम देखे हैं जो एक शायद एक कोई एक पर्सन है इसमें आईएएस को आईएएस को आईएएस लिखे हैं, और वो उसको दिख के हमको इतना मैंने दिल पे लगा, मैंने ऐसे लगा जो हमको ये तो मेरा जैसा है, मैंने हमको हम जब प्रिपरेशन स्टार्ट किए थे ना ऐसे बोल रहे थोड़ा देर के लिए, तो इससे वाई पता चलेगा एक्चुअली। हम जब प्रिपरेशन किया स्टार्ट किए थे ना, तो हमको भी मैंने हमको लगा जे हमको भी कुछ करना चाहिए, हमको भी सर लोग भी बोलते हैं, और स्ट्रगल तो देखिए आप जो सर बोले वैसे तो स्ट्रगल सबका लाइफ में होता है, तो किसी का ज्यादा होता है किसी का कम होता है, तो वैसा ही बात है, तो स्ट्रगल तो स्ट्रगल सबका लाइफ का पार्ट होता है, और स्ट्रगल ही आपको सिखाता है एक्चुअली क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, क्या लाइफ में रॉन्ग है क्या राइट है, ऐसे सब सिखाता है। तो ऐसे हमको भी लगा जो हमको कुछ करना चाहिए, हमको कोई कोई वो नहीं था, हम ग्रेजुएशन का फर्स्ट सेम का बात कर रहे हैं हमारा बीकॉम का, तो हमको कोई आइडिया नहीं था जे हम क्या करना चाहते हैं कुछ नहीं करना चाहते। आप लोग तो बहुत सारा लड़का लड़की बहुत सारा हम देखे हैं जो आप लोग एचएस पास है बहुत छोटा छोटा, तो हम बहुत खुश है जो आप लोग इस सेशन को ज्वाइन किए हैं। बेसिकली हम जो छोटा है उसको बोलना चाहते हैं, आप लोग को इतना जल्दी अवेयरनेस आ गया है, इतना जल्दी पता चल गया जो नहीं नहीं ये सब सेशन भी ज्वाइन करना चाहिए, सिविल सर्विसेज क्या होता है पता करना चाहिए, तो आप लोग मतलब आप लोग बहुत ज्यादा फॉरवर्ड है, फास्ट फॉरवर्ड है, आप लोग कुछ ना कुछ तो कर ही लेंगे लाइफ में, वो हमको एकदम गारंटी है जो आप लोग कुछ ना कुछ करेंगे। तो हमारा हालत ऐसा था ग्रेजुएशन का फर्स्ट ईयर में जो कुछ पता नहीं चल रहा था जो क्या करना है क्या नहीं करना है, तो हम सोचे जो कुछ तो करना है, तो फिर कोई ऐसे किसी का मुंह से सुन लिया जे आईएएस बनना है, तो फिर पता चला जे आईएएस हम आईएएस लेकर तब नया नया जियो निकला ना, तो जियो हम और हमारा खुद का भी नहीं था, तो दोस्त से हॉटस्पॉट लेते थे, और हम लोग कभी कभी जाते थे आपका वीडियो कैमरा करने के लिए, आपका कैटरिंग करने के लिए, तब क्या होता ना कोई ना कोई आपका जियो का हॉटस्पॉट खोल के रखता था, तब तो फ्री का जियो का नेट चलता था ना, तो हम क्या करते थे उसका हॉटस्पॉट चुरा लेते थे, और चुरा के हम क्या करते थे वीडियो सब डाउनलोड करते थे, क्या है क्या नहीं, इंटरव्यू कैसे दिया जाता है, ऐसा कुछ देखते रहते हैं, बहुत हम कारोबार के हैं ऐसा, तो उससे पता चला, उससे फिर सोचे जी अच्छा आईएएस ऑफिसर बोल के कुछ चीज होता है, तो हम सिर्फ सोचे जी आई आई अल्फाबेट आई और अल्फाबेट एस, ओके हम सोचे आईएएस ऑफिसर होता है, ऐसा ही कोई एक लिखा फॉर्म में हमको दिख के इतना वो लगा जो हम ही है वो एक्चुअली, तो आईएएस ऑफिसर लिखा हो, तो हम भी आईएएस ऑफिसर गूगल में सर्च कर रहे हैं हाउ टू बिकम आईएएस ऑफिसर, तो गूगल गूगल करेक्ट करके बोलता है आईएएस नहीं होता है भाई, आईएएस होता है इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, तो ऐसे पता चला हमको आईएएस के बारे में, तो अभी तो लगे हुए हैं देखते हैं कितना दिन चाहिए होगा और कितना वो चाहिए होगा, तो तभी भी तो ऐसा शुरुआत हुआ है, लेकिन जो व्हाई है ना वो हमारा माइंड में सब बहुत ज्यादा क्लियर है, तो उसका वजह से हमारा लाइफ में कुछ भी हो जाता है ना, बहुत कुछ होता है हमारा लाइफ में थोड़ा थोड़ा बात पे, तो क्या करेंगे, तो वो जो व्हाई है ना वो हमको मोटिवेट करता रहता है, और व्हाई ही हमको ड्राइव करता रहता है अभी तक, तो हम चाहते हैं जो हर एक पार्टिसिपेंट्स इन दिस सेशन जो एवरी वन विल फाइंड आउट व्हाई, आपको कुछ भी नॉट ओनली इन सिविल सर्विसेस, आपको जो भी करना है लाइफ में उसको क्यों करना है वो ढूंढ लीजिए प्लीज, जितना जल्दी ढूंढिएगा उतना जल्दी उतना ही आपका लिए अच्छा होगा, उतना ही अच्छा होगा आपका लिए, हम बोल रहे हैं ये बात, और हम बोल रहे हैं ये जो पार्ट है ये जो स्लाइड है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस वेबिनार में, बार बार बोल रहे हैं आप लोग को व्हाई ढूंढना है, हम क्यों करना चाहते हैं सिविल सर्विस इसको, और व्हाई शुड बी ऐसा नहीं है जो बहुत बड़ा व्हाई होगा, ऐसा करना है हमको, हमको देश को पार्टी मर देना है, महात्मा गांधी बन जाना है, वल्लभ भाई पटेल बन जाना है, ऐसा नहीं है, आपका व्हाई बहुत छोटा से छोटा भी हो सकता है, बड़ा से बड़ा भी हो सकता है, कैसा
तो किसी एक आदमी का हुआ ही ऐसा हो सकता है जो हमको हमको हमारा मम्मी पापा का जो प्राउड वाला मुंह है ना वो देखना है, दैट शुड बी वेरी गुड मोटिवेशन, वेरी गुड मोटिवेशन. तो वो जो होता है ना, वो जो मम्मी पापा का जो सपना है जो हमको हमारा लड़का वाला लड़की कुछ करेगा कुछ करेगा कुछ करेगा, तो वो जो जो देखेंगे ना आपको जे आपको क्या मैंने आपको आपको जो जो करना चाहता है उसको किए हैं, तो वो आपको वो चीज आपका वाइफ हो सकता है. ये एक हम एग्जांपल दे रहे हैं वही, और वाइफ तो बड़ा से बड़ा भी हो सकता है. आपको देश का सेवा करना है, देश का देखिए देश का सेवा ना सबको करना है, और देश का सेवा मैंने फॉर्चुनेटली फॉर्चुनेटली जो देश का सेवा हर कोई कर रहा है. आप लोग टैक्स दे रहे हैं तो ये एक्सपेरिमेंट बाय द वे एक्सपीरियंस में भी बोलता है, आप देश का सेवा हर कोई कर रहे हैं, जो जो टैक्स देता है हर कोई जो भी काम कर रहे हैं. प्लीज स्विच ऑफ योर माइक प्लीज, प्लीज हेलो सर प्लीज. तो हम बोल रहे थे जो वाई का वाई जो होता है हर एक आदमी का लिए, हर एक आदमी का लिए डिफरेंस हो सकता है, कोई जरूरी नहीं है सबका वाई एक ही होगा जो हमको देश का सेवा करना है. देश और हम बोल रहे हैं जो देश का सेवा हर कोई कर रहा है, हर कोई अपना अपना फॉर्म में, कोई बॉर्डर में है, कोई आपका टैक्स पेयर से टैक्स दे के देश का सेवा कर रहा है, कोई सब फॉर्म में अपना अपना, जो टीचर है जो इतना अच्छा से पढ़ा रहे हैं वो भी देश का सेवा ही होता है. तो ऐसा नहीं है जे आप लोग आईएएस आईपीएस में आना पड़ेगा, यूपीएससी क्लियर करना पड़ेगा, सिविल सर्विस क्लियर करना पड़ेगा आपका देश का सेवा करने के लिए, ऐसा कोई जरूरी नहीं है. तो आपका आपका जो व्हाई पर्पस है एकदम बहुत स्पेसिफिक होना चाहिए हमको, और ये चीज इंटरव्यू में भी पूछता है, बहुत कॉमन क्वेश्चन है जे आपको बनना क्यों है, तो आप बोलेंगे जे हमको ये देश का सेवा करना है, तो बोलेंगे जे देश का सेवा तो सब सबको करना है, तो आपको क्या मैंने आपको स्पेसिफिक क्या चाहिए होता है, मैंने क्या क्या करना चाहते हैं आप, तो वो चीज बहुत ज्यादा क्लियर होना पड़ेगा. ठीक है, तो व्हाई कुछ भी हो सकता है, व्हाई कुछ भी हो सकता है व्हाई आपका लिए, छोटा से छोटा मोटिवेशन बड़ा से बड़ा चीज भी हो सकता है आपका. ऐसा हम ऐसा एक सर का सुने हैं जो आईएएस में हम कोचिंग करते हैं, तो उसमें एक सर था तो अभी आईआरएस ऑफिसर है, तो उसको बोला जे आपको आप क्यों बने क्यों आप एग्जाम कैसे क्रैक कर दिए इतना बड़ा एग्जाम है, तो आप वो बोले जे देखो ऐसे तो हम बोलते हैं जे हमको देश का सेवा करना है वो करना है, लेकिन हमारा मेन क्या मोटिवेशन था ना, हमारा मेन मोटिवेशन था हमारा जो गर्लफ्रेंड है उससे शादी करना था हमको, और वो कंडीशन रख दिया जब जिन्हें तुमको एग्जाम क्लियर करना है तभी होगा, तो उसका वो मोटिवेशन है. बोलिए आप देखिए उसका वो हम ऐसे नहीं बोल रहे, हम को दिखा देंगे अगर ऐसा वो बोलता नहीं ऐसे, लेकिन वो बोलता है जे हमको देश का सेवा करना है वो करना है वो करना है, लेकिन उसका उपाय था जे हमको हम अगर कुछ बन जाएंगे तो शायद उसका मम्मी पापा मान जाएगा. ठीक है, तो वो उसका उपाय है, सोचिए तो वाई कुछ भी हो सकता है आपका लिए, तो लेकिन यही जरूरी है जो आप लोग वाई ढूंढिए. ठीक है, वाई अगर नहीं होगा तो कुछ आपका डेडिकेशन नहीं आएगा, वो सब कुछ टेम्पररी होगा, क्योंकि आपको जो आपको फोर्स करना पड़ेगा जे आपको आप लोग जो बोल रहे हैं जो डेडिकेशन विल पावर डिसिप्लिन हैंड वो कहाँ से आएगा, उसका सोर्स होना पड़ेगा ना, वही एक सोर्स होना पड़ेगा तो ही आ पाएगा वो चीज, वो चीज डेडिकेशन आ जाएगा. तो हमारा वीडियो देखे कोई वीडियो देखे अभी हमसे बात किए तो भैया नहीं नहीं बोला है पढ़ना है तो अभी पढ़ते हैं, तो ये चीज सिर्फ दो दिन का है हम बोल रहे हैं, तो आप लोग देख लीजिएगा सिर्फ दो दिन का है, वॉइस इज नॉट ऑडिबल सर, माय वॉइस इज नॉट ऑडिबल समवन इज सेइंग योर वॉइस इज ऑडिबल, आई थिंक द पार्टिसिपेंट दे हैव अ लो बैंड दैट्स व्हाई दे आर नॉट हियरिंग इट. ओके ओके, तो बोल रहे थे व्हाई शुड बी क्लियर इन योर माइंड, वेरी वेरी क्लियर. ओके, एंड अगर हम एक चीज कॉमन देखे हैं जो भी एग्जाम को क्लियर किया है उसका व्हाई वेरी वेरी क्लियर है, और व्हाई ऐसा नहीं है जो बहुत बड़ा है उसका, हम बोले जो छोटा से छोटा व्हाई भी हो सकता है, ऐसे वो छोटा व्हाई नहीं है बाय द वे समझ गए, तो मैंने आपका लिए कुछ भी व्हाई हो सकता है, लेकिन व्हाई को ढूंढना बहुत जरूरी है,
फ्लाई को ढूंढिए, आप पहाड़ में जाइए, आप समुद्र में तैरिए, आप सर से बात कीजिए, आप मम्मी पापा से बात कीजिए, आप खुद से बात कीजिए, कहाँ से भी जाइए, कुछ भी करिए, लेकिन व्हाई को ढूंढिए, नॉट ओनली इन सिविल सर्विसेज। आपको क्यों, अगर आप सीए बनना है तो क्यों सीए बनना है एक्चुअली? हाँ, आपको अब हम देखेंगे ऐसा, सबको इसमें सबको सिविल सर्विस नहीं बनना है, सब लोग जानना चाहते हैं एक्चुअली सिविल सर्विस होता क्या है। तो किसी को प्रोफेसर बनना है, किसी को पीएचडी करना है, किसी को बिजनेस करना है, कॉन्ट्रेक्टर बनना है, तो सब कुछ वो क्यों करना है वो ढूंढ लीजिए। तब अगर ढूंढ लेंगे तो आपके लिए बहुत ज्यादा ईजी हो जाएगा, अगर क्योंकि ये यूपीएससी बोल के ही नहीं, सब में आपका अप्स एंड डाउन आता ही रहता है लाइफ में। जब डाउन होगा ना फेस, जब डाउन होगा, डाउन में आपको ये मोटिवेट करेगा जो प्रवीण बोल रहा है हम लोग का, ठीक है? तो ए व्हाई मोटिवेट करेगा, तो व्हाई शुड बी क्लियर इन योर माइंड, डेडिकेशन विल, डिसिप्लिन, एवरीथिंग विल कम फ्रॉम दैट व्हाई। ओके, नेक्स्ट। तो हम अभी ठीक है, हम बहुत लेक्चर मार लिए हैं, अभी आप लोग का टर्न, आप लोग बोलिए क्या आप लोग का क्वेश्चन है, और हम लोग अभी इंटरेक्शन होगा। बोलिए, आप लोग का माइक ऑन कर लीजिएगा और हमसे पूछ सकते हैं कुछ, अगर पूछना होगा तो प्लीज। देखिए, डरिए मत, ठीक है? हमको पता है जे आप लोग बोलना तो बहुत कुछ चाहते हैं, लेकिन अभी तो इतना सारा आदमी है, 81 जन है, तो आप लोग मैंने बोलने से हिचकिचा रहे हैं, लेकिन आप बोलना चाहते हैं जे ये देखिए, इसको देखिए, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, ठीक है? तो लोगों का बारे में छोड़ दीजिए, आप बोलिए जो बोलना है, दिल खोल के बोलिए, कोई वो नहीं, हम लोग फ्रेंड है ना, तो और सब कोई है यहाँ पे फ्रेंड है, कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग बोलिए, कुछ तो लोग कहेंगे ये सोच के, बोलिए, आप लोग का टर्न है प्लीज। आपका नाम बता दीजिएगा पहले, प्लीज आपका नाम पहले। मैं प्रवीण हूँ, मैं okay. प्रवीण भट्टाचार्य जी हूँ, मैं डिपो से हूँ। सर, कभी कभी ऐसा होता है कि हम लोग एग्जॉस्टेड हो जाते हैं, हम लोग अपना प्रिपरेशन से कभी कभी एग्जॉस्ट हो जाता है, ये आम बात है, क्योंकि हम सब एक ह्यूमन बींग है और इसे हम लोग को स्टंट करने में कभी थोड़ा बहुत वक्त लगता है, लेकिन कभी कभी देखा जाता है कि बहुत सारे लोग ऐसा भी होता है जिनको ये करने में बहुत सारा वक्त लग जाता है, जो बाद में उनका स्टडी में हैम्पर भी करता है, और ये जो उनका इंटरेस्ट है वो ग्रेजुअली थोड़ा थोड़ा कम हो जाता है, वो एक गैप से। तो क्वेश्चन अब ये है कि एक गैप ज्यादा से ज्यादा कितना दिन के लिए होना चाहिए? ओके, देखिए, आप जो बोले आप तो खुद ही आंसर दे दिए, एक तो ह्यूमन टेंडेंसी है, आपको कोई कभी कभी प्रॉब्लम होगा, डिप्रेशन में प्रॉब्लम आएगा, जे आप पढ़ाई नहीं कर पाएंगे, ऐसा नहीं जो आपका व्हाई क्लियर नहीं, व्हाई क्लियर होते हुए भी आप पढ़ाई करना नहीं कर पाएंगे, क्योंकि बहुत सारा अदर फैक्टर भी होता है, राइट? तो क्या है कि आप ऐसा टाइम में जो लो फेज है आपका बात कर रहे हैं, ऑब्वियसली ये प्रिपरेशन बहुत रिगरस है, बहुत ज्यादा कुछ देखना पड़ेगा आपको, और हम लोग को कोई आइडिया नहीं है, ये एक साल का प्रिपरेशन होगा ना 5 साल का प्रिपरेशन होगा, कोई हम लोग को आइडिया नहीं है, कुछ बहुत ज्यादा अनसर्टिनिटी है, और कुछ ज्यादा इतना ज्यादा अनसर्टिनिटी में आपको लगेगा जे हम कभी कभी लगेगा जे हमसे नहीं हो पाएगा, हमको भाई ऐसा नहीं है, आपका क्लियर नहीं, वाई क्लियर है तभी भी आपको लगेगा जे बहुत ज्यादा कंपटीशन है, वो है तो है, तो निगेटिव वाइब्स आएगा, तो जितना हो सके माने आप जब ऐसा भी फील करे जे हमको नहीं हो पा रहा है, ठीक है, तभी जो आपका वेल विशर्स है ना उससे बात कीजिए, आपका टीचर से बात कीजिए, आपका फ्रेंड से बात कीजिए, तो ऐसे कुछ भी करिए, मैंने कुछ भी करके आप टेबल में फिर से आ जाइए, ठीक है? टेबल में मीन्स आपका प्रिपरेशन में आ जाइए, जितना कम टाइम, ऐसा कोई फिक्स टाइम नहीं है जे कितना टाइम होता है, आइडियल कुछ टाइम नहीं होता है, किसी को ज्यादा टाइम लगता है, आप जो बोल रहे हैं किसी का ज्यादा टाइम लगता है और किसी का कम टाइम लगता है, वो अपना अपना ऊपर डिपेंड करता है, रिकवर करने के लिए आपका साथ क्या हुआ है, कुछ भी हो सकता है आपका साथ, तो जितना जल्दी आप रिकवर कर पाइएगा उतना जल्दी आपके लिए अच्छा है। क्यों बोल रहे हैं ऐसा, ये सिविल सर्वेंट के लिए बहुत जरूरी है, ऐसा नहीं होना चाहिए, आपका पर्सनल जो लाइफ है वो आपका सर्विस जो प्रोफेशनल लाइफ है उसको इम्पेक्ट कर रहा है, क्योंकि अगर आपका पर्सनल लाइफ प्रोफेशनल लाइफ को इम्पेक्ट किया इन फ्यूचर, तो आप सोच लेंगे जो आपको आपका ऊपर पूरा डिस्ट्रिक्ट का जिम्मेदारी है, तो पूरा डिस्ट्रिक्ट इफेक्ट होगा, डिस्ट्रिक्ट इम्पेक्ट होगा, तो आपको समझना पड़ेगा जो हमको प्रोफेशनल लाइफ और पर्सनल लाइफ को टोटली डिफरेंट रखना है, और ये प्रिपरेशन भी आपका प्रोफेशनल लाइफ है, ठीक है? अभी से प्रोफेशनल लाइफ आपका शुरू है, तो आप जितना हो सके कोशिश कीजिए जितना जल्दी उससे बाहर आए,
कैसे भी करके बात कीजिए, कुछ भी कीजिए, मोटिवेशनल वीडियो देखिए, कुछ भी कीजिए, तो ऐसा जितना जल्दी हो सके उतना है, इसका कोई आइडियल टाइम नहीं है। और ऐसा नहीं है जो उसका चक्कर में आप खुद को हार्म कर रहे हैं, ऐसा भी नहीं है, कुछ कुछ टाइम दीजिए, अपना अपने आप ही ठीक हो जाएगा। प्लीज नेक्स्ट नेक्स्ट ठीक है ओके वी कैन आई विल ट्राई टू गिव द आंसर इन इंग्लिश ओके कैन यू प्लीज आस्क द क्वेश्चन सर मेरा ही दूसरा क्वेश्चन एक और है प्लीज सर जैसे कि हम लोग पहला स्टार्टिंग एनसीईआरटी से करते हैं हम लोग प्रिपरेशन तो पहले उसका बेस क्लियर करना होता है और उसके लिए सर मैंने जब स्टार्ट किया था तब से मैंने नोट्स मेकिंग मैंने स्टार्ट किया है लेकिन ये पॉसिबल है कि एनसीईआरटी क्योंकि लगभग 150 शुरू में ये 100 बाद में 150 पेजेस का हो जाता है लेकिन जब हम लोग जैसे कि मैं पॉलिटी का बात कर रहा हूँ जैसे कि अभी हम लोग एनसीईआरटी 6-12 अगर खत्म हो गया हम लोग बेसिक 10-11-12 का नोट्स मेकिंग कर सकते हैं लेकिन जब बात एम लक्ष्मीकांत जैसे स्टैंडर्ड बुक्स का आ जाता है तब क्या हम लोग को नोट्स मेकिंग करना कितना जरूरी है अगर मान लीजिए कि बहुत जैसे कि मेरा ही है मेरा तो प्लीज ये चीज हम नेक्स्ट सेशन जो आने वाला है उस सब में लेने वाले हैं तो आपका आंसर वहां पे मिल जाएगा ठीक है तो ये सिर्फ आपका सिर्फ ओवरव्यू है ये ठीक है तो उसमें हम लोग टेक्निकली बात करेंगे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए नोट्स कैसे बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए ठीक है ओके जी जी ओके प्लीज और कोई नहीं है कोई क्वेश्चन 80% हमको देख रहा है और आप लोग कुछ तो लोग कहेंगे का चक्कर में आप लोग नहीं बोल रहे हैं कुछ बोलिए प्लीज सर माय नेम इज विराज पॉल या सर हमें पता है कि ये यूपीएससी एक मैराथन है ये 100 मीटर का रेस नहीं राइट तो बहुत सारे फेलियर्स के बाद क्या हमारे मतलब मेंटल हेल्थ में कुछ प्रभाव पड़ेगा क्योंकि हम लोग को बचपन से ये भी बताया गया है कि फेलियर इज द पिलर ऑफ सक्सेस और ये भी बताया गया है कि फेलियर के बाद मतलब दिल टूट जाता है और उसके ऊपर मतलब हम लोग का मन चला जाता है तो तब कैसे डील करता है सिचुएशन के साथ देखिए आप जो है ना आप जो दो चीज बोले हैं इस पे आप बोल रहे हैं जो फेलियर इज द पिलर ऑफ सक्सेस है पॉजिटिव पॉइंट है और फेलियर का बात ये भी सच है जो हम लोग ह्यूमन है और उसके वजह से हम लोग का दिल टूट जाता है राइट वेरी गुड तो ये दो चीज है तो देखिए आप कौन सा आप, क्या आप यूपीएससी करना चाहते हैं यूपीएससी तो देखिए तो यूपीएससी का एक खासियत है तो क्या खासियत है जो उसको आपको खुद को स्ट्रांग बनाना पड़ेगा ठीक है आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए आपका लाइफ में कुछ भी हो रहा है फेलियर हो रहा है सक्सेस हो रहा है सक्सेस का भी फर्क नहीं पड़ना चाहिए हम कहना ये चाहते हैं जो कुछ फर्क नहीं पड़ा और उसको करने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए होगा आपको टाइम देना पड़ेगा जो प्रिपरेशन है इसका तो वही प्रिपरेशन आपको बना देगा वैसा आपको फर्क नहीं पड़ेगा सक्सेस होएगा तो भी फर्क नहीं पड़ेगा फेलियर होएगा भी तो फर्क नहीं पड़ेगा कुछ फर्क नहीं पड़ेगा तो लेकिन अगर फर्क पड़ रहा है तो कोई बात नहीं है ऐसा ह्यूमन टेंडेंसी है जो आपका अगर कुछ फेलियर हो गया उससे डर लगता है ह्यूमन टेंडेंसी है डर लगेगा हमको भी डर लगता है जो हम फेल हो गए तो क्या होगा इतना बड़ा बड़ा तो बात कर दिए वेबिनार में तो फेल हो गया तो क्या होगा कुछ नहीं होगा हाँ तो ऐसा सोचिए कुछ नहीं होगा तो आप देखिए हम लोग दोस्तों के लिए यही बात करते हैं जे हम लोग का लाइफ 2 दिन का है ठीक है बड़ा पिक्चर देखिए हम लोग का लाइफ 2 दिन का है तो उस 2 दिन का और कोई फर्क नहीं पड़ता है हम लोग रहे चाहे ना रहे बहुत रियलिटी है हम दिल पे लगेगा हमारा बात लेकिन रियलिटी है तो आपका फेलियर किसी को फर्क नहीं पड़ता है ठीक है तो ऐसा नहीं है जो और किसी को अगर फर्क पड़ेगा आपका जो वेलुशर से तो वो उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है आप फेल हुए हैं और पास हुए हैं कोई फर्क नहीं पड़ता है हम लोग खुद को दिमाग में सोच लेते हैं हम फेल हो गए हैं क्या होगा सुसाइड कर लेते हैं ऐसा टाइप का तो ऐसा कोई बात नहीं है और जो आपका वेलुशर से वो समझेगा जे बच्चा तैयारी किया है कुछ तो फैक्टर्स होएगा जो इसके लिए फेलियर हुआ है तो फेलियर से मत डरिए यार तो फेलियर और सक्सेस पार्ट ऑफ लाइफ है हमको लगता है और ये इससे अगर फेलियर का चक्कर में आपको जो डर है उस डर का चक्कर में आप ऐसा एग्जाम नहीं दिए तो कोई नो नहीं है और आप सिविल सर्वेंट बनने जा रहे हैं तो आपका क्या डेडिकेशन होना चाहिए आपका कोई बहुत हाई होना चाहिए आपका दूसरे से बहुत ज्यादा स्ट्रांग होना पड़ेगा मेंटेन ओके समझ गया थैंक यू ओके सर नेक्स्ट सर आई एम मोमिता दत्ता या आई मीन ही जस्ट सेड
ये प्रिपरेशन का मतलब स्टार्ट कैसे करिए, इनिशियल मतलब जो स्टार्ट होगा ना उसको स्टार्ट किस पॉइंट से करना है हम लोग को? यस वही तो बात कर रहे हैं उसके बारे में। तो हम लोग नेक्स्ट 6 डेज अटेंड कीजिए, आपको सब कुछ पता कुछ पता ठीक है, स्टार्ट कैसे करना है, क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, तो सब कुछ पता चलेगा। सिर्फ वेट कीजिए, नेक्स्ट हम लोग कल को आपको आपका पैटर्न का पैटर्न डिस्कस करेंगे, कैसे सिविल सर्विसेज का आपका ऑप्शनल चूज करना है, सब कुछ पता होगा। तो सिर्फ ये क्वेश्चन का आंसर आपको अगर ये वेबिनार अटेंड करते हैं तो पता चल जाएगा। ओके मोमिता ओके सर, थैंक यू। ओके नेक्स्ट, ओके सर, तो और कबार क्वेश्चन আছে যদি কব পড়া some questions are the cover up question asani garu okay sir amar already time half hoise aru ami next aku ami hat dinot tu ase ami next time ta ko question bom sir I think so sir ki koise yes okay sir to ami imantu lage discuss kori aru next kali pora ami kali tumaloke schedule tu pai jabo mo sarok request korisu je mo je tu schedule banai disu sir hetu jate tahata dda pdf format to jete tahati gom pai je je tia ki man কি নেক্সট নেক্সট কি করিম। তো নেক্সট আছে নেক্সট পার্টত আমি ইউপিএসসির প্যাটার্ন ডিসকাস করি আর তোমার কেন কি অপশনাল চুজ করিব লাগে হেটু ডিসকাস করিম, ঠিক আছে? তো আমি নেক্সট কালি সেশনট আর ইন দ্য মিন টাইম তোমালোকৰ কাৰণে হোমওয়ার্ক আছে, ঠিক আছে? আর মই কৈছো যে মই লগত ইউপিএসসি স্প্রিন্ট বনিব লাগিব, তো মই হোমওয়ার্ক এটোৱে যে তোমালোকে এই দুটা তোমালোকক লিংক শেয়ার করা হব হোয়াটসঅ্যাপ গ্রুপত, যোনে হোয়াটসঅ্যাপ গ্রুপ জয়েন কৰা নাই প্লিজ জয়েন। तो हम बोल रहे जे आप लोग को एक होमवर्क है, हम जो बोल रहे जे आपका आपको हम लोग के साथ यूपीएससी एस्पिरेंट बनना है 7 दिन के लिए, सपना देख ले ऐसा सोच के लिए। तो आपको एक होमवर्क है, होमवर्क ये है जो कुछ भी नहीं करना है, यूट्यूब में जाना है और यूट्यूब में जाके जो लिंक शेयर किया होगा ये दो वीडियो देखना है, ठीक है? और ये दो वीडियो देख के हम लोग कल को मैंने ये दो वीडियो हमारा जो अभी जो बोले हैं उसको एनहेंस करेगा, ठीक है? तो ये प्लीज आप लोग जब भी टाइम मिले कल का सेशन का पहले ये चीज ये दोनों वीडियो देख लेना है। ओके नेक्स्ट, आपका आपका लिए और एक रिकमेंडेशन भी है, आप लोग ये अगर कोई ये मूवी नहीं देखा है तो ऐसे फन के लिए देख सकते हैं आपका नील भट्टा सन्नाटा, वेरी गुड मूवी, यूपीएससी का ऊपर बेस्ड है ये, और आपको आप लोग को मोटिवेशन मिलेगा इससे, नॉट ओनली यूपीएससी का एक्सपीरियंस आप लोग देख सकते हैं इसको, और बहुत बहुत अच्छा मूवी है ये। तो ये एक रिकमेंडेशन है, लेकिन ये होमवर्क है, एक होमवर्क है, एक रिकमेंडेशन है, ये देखने से भी चलेगा लेकिन होमवर्क तो करना है, ठीक है? तो आप लोग यूपीएससी एस्पिरेंट है, रेस्पॉन्सिबल हो गए आप लोग, तो ठीक है। और तो हम और फीडबैक फॉर्म प्लीज फिलअप कर दीजिएगा, और फीडबैक फॉर्म फिलअप करने से पहले ऊपर में कुछ गाइडलाइंस लिखा हुआ है उस पढ़ लीजिएगा एक बार, ठीक है? तो हमको यही करना है। और प्लीज अगर हमको पता है जी आपको आप लोग बहुत कुछ आप लोग का दिमाग में है लेकिन पूछ नहीं रहे हैं, तो आप लोग को अगर कोई डाउट है तो अभी 6:30 बज रहा है, तो हमको 7 से लेके 8 बजे तक कॉल किया जा सकता है इस नंबर पे, आपका स्क्रीन पे होगा ये नंबर। और अगर बड़ा प्रॉब्लम है तो मेल भी कर सकते हैं, आपको बोलना नहीं चाहता है अगर मुंह से तो आप मेल भी कर सकते हैं मेल एड्रेस से, ठीक है? तो थैंक यू आज के लिए, सेफ रहिए, खुश रहिए और पढ़ते रहिए। थैंक यू सर। Thank you, Amit, for your wonderful live session on this UPSC exam preparation. And I'm very much thankful for your dedication to this workshop. Okay, right now we also have with us our program officers of Digba College. Because in Digba College, we have 3 program officers. We have 3 units. So I'm running one unit and we have 2 more. Program officers running each unit. So I would like to have a few words from both the program officers. So before that, I would like to request Dr. Nobodeep Samua to say a few words. He has just newly joined the program officer of a third unit and a very new person. So anyway, today's workshop, I just wanted to have a word from him. Over to Dr. Nobodeep Samua from Department of Electronics. Yeah, thank you, sir. Thank you, Taryan, sir, for giving me the opportunity to say something. And also, I'm thankful to our principal, sir, Dr. Deep Choikya, for encouraging us to organize such
workshop as well, webinar. And we are thankful to Amit Vishwakarma for taking the hardship and giving his valuable time for 7 days. That is 14 hours of his valuable time. And what sleep? I think that though people might have some dreams, and all people have dreams, and all people have some goals as well as some goals and some determined mind. But sometimes we feel some difficulties how to start, how to proceed to the goal. And I think those are the experience who are not only civil service, some like competitive exam, this webinar will be a good path showing way for that they can at least take away the messages to them how they will proceed towards their goal. And not only the civil service, maybe they have some other goals, might be like academia, or maybe in research field, or maybe some other as well. So I thought this will be helpful to all our students, all the participants as well. And also, I'd like to conclude with a quote from the Dr. Abhijit Abdullah. He said, dream is not what you see in sleep. Dream is something which doesn't let you sleep. So yeah, thank you. Thank you all. Thank you, sir. Thank you, Dr. Nobosity Somoa, for your wonderful speech. So I'm very much thankful to our college principal, sir, Dr. Deep Sukya, for taking the initiative. Actually, it is actually SAR's idea to take the initiative to organize this webinar session. And I'm also thankful to our IQC coordinator, Dr. Jayanta Khandika, sir, for his help in this arrangement of this webinar session. And also thankful to Dr. Kishore Haloi for the today's session's program organizing it, as well also Dr. Somoa, Nobosit Somoa sir also. And also thankful to our most popular alumni, Amit Vishwakarma, for his today's day one session. And I'm thankful to all the participants from across India. They have given the time to attend this webinar, and without them this webinar would not have been possible. So I'm thankful for your patience hearing, and tomorrow we'll meet again. And I just declare that today's session is over. Thank you.